nature and characteristics of party system in India. तो मो मेन पॉइंट गुड़ा डिस्कस कर बहिरू मल्टी पार्टी सिस्टम यूजुअली पॉलिटिकल पार्टीज आर फॉर्म्ड ऑन द बेसिस ऑफ डेफिनाइट सोशल इंटरेस्ट और पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज तो भारत में विभिन्न प्रकार आइडियोलॉजी तेणु विभिन्न प्रकार पार्टी सृष्टि होची तेणु एटा गोटे मल्टी पार्टी सिस्टम चली आम देश में प्रोलिफरेशन ऑफ रीजनल पार्टीज मु आगु आलोचना कर रीजनल पार्टी नेशनल पार्टी मानकर जो अवहेला जो सृष्टि होता है लोक मानकर जो इच्छा आकांक्षा पूरण न होबारु रीजनल पार्टी गुड़िक सृष्टि होता है प्रोविंशियल लेवल लोकल लेवल भी अंडर द सिचुएशन द लोकल लीडर्स ऑफ द पार्टी had no hesitation to quit the main party and form regional parties to attract the people of the state. हाँ एमती भी हो पारे जे मेन पार्टी जोटा नेशनल पार्टी होती तार किसी नेता बाहरी आसिक रीजनल पार्टी भी करें उदाहरण हूँ बांग्ला कांग्रेस केरला कांग्रेस आउ बिजु जनता दल आर द एग्जांपल ऑफ सच पार्टीज तापर आउ कुछ उदाहरण द मिजोरम नेशनल फ्रंट MNF द ऑल पार्टी हिल लीडर कॉन्फ्रेंस APHLC झारखंड मुक्ति मोर्चा आर द एग्जांपल ऑफ सच पार्टीज तो एमती विभिन्न पार्टी अच्छी जोड़ा नेशनल पार्टी रू भारतीय नेता द्वारा सृष्टि करा लैक ऑफ प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन द टॉप लीडर्स डोमिनेट द वर्किंग ऑफ द पार्टीज एंड अवॉइड द इंटरनल इलेक्शन टू चूज पार्टी मैनेजर्स एमती आमर गोटे उदाहरण अच्छी कांग्रेस जमी के इलेक्शन हुए ना गोटे परिवार लोक मैंने ही तार मैनेज करती पार्टी की माने से माने लीडर तांकर आउ कहा को से सुजोग मिले ना पार्टी को चलैया दिस प्रैक्टिस व्हाइल स्ट्रेंथनिंग द इन्फ्लुएंस ऑफ पार्टी चीफ वीकेंस द पार्टी ऑर्गेनाइजेशन एज अ होल एंड अफेक्ट्स द ग्रोथ ऑफ इंटरनल डेमोक्रेसी एंड लीडरशिप पार्टी मध्य डेमोक्रेसी रहा दरकार परिवार लोक वंशगत भाव चलवा अनुचित लीडर्स मोर इम्पोर्टेंट देन आइडियोलॉजी तो प्रत्येक दल जड़े चेहरा था जमी बीजेपी मोदी जी आउ कांग्रेस जमी राहुल गांधी से भाया आइडियोलॉजी ठारू किसी समय इम्पोर्टेंट हो जाती लीडर्स माने दे ओ देयर एग्जिस्टेंस टू द charisma of its leaders than the ideology of the party ideology के बेले बेले भूली जाती मेंबर माने frequent political defection since 1967 fourth general elections greed for power lust for prominence have so much affected the top leaders in India that they have no hesitation to leave their parties from the sake of those तो कहबार अर्थ हूँ 1967 ठारू जो फोर्थ जनरल इलेक्शन ठारू लीडर्स मानकर पावर प्रति तांकर जो लालसा लोभ बढ़ी जाइए तेणु से माने निज मुख्य पार्टी को छाड़ी विभिन्न पार्टी गठन करने पछाऊना लैक ऑफ इनर डेमोक्रेसी इन पार्टी ऑर्गेनाइजेशन ए कॉमन फीचर ऑफ पार्टी सिस्टम इन इंडिया दैट we come across is that there is no regular organizational elections and democratic functioning within the parties तो एटा पूर्व पॉइंट भली absence of strong opposition एटा एते बड़ पॉइंट नुह एटा को हमें ननेले भी चलिबो तापरे हमर एटा सरी जाइछि तापरे वन पार्टी डोमिनेंस कतरो आरंभ हो परवर्ती समय में वीडियो अपलोड करिवे धन्यवाद।